दोस्तों, चलो भाई, मुन्ना आज के और वीडियो मुन्ना में की देखते माँ हैं क्या मेला होने देखने वाला। के आज लिए पूरा गए वीडियो थे। देख के मुन्ना जाना की है माँ भाई। प्रेग्नेंट थी, इसलिए अचानक से मुन्ना की माँ का जोर से पेट दर्द करने लग क्या जाता है। बात है मुन्ना भाई, रोता पूरा हुआ वीडियो एक देख के अंकल के जाना है पास भाई। जाता है क्या और बात उससे है, हेल्प मुन्ने का मांगता है। वह टैलेंट अंकल देखो मुन्ना भाई। को फोन दे देता है और मुन्ना अपने पापा को जल्दी से फोन कर क्या देता है। हेल्प थोड़ी ही मांगा देर है में भाई, वहाँ पर पूरा वीडियो एम्बुलेंस देख आ के जाती जाना है है और भाई। मुन्ना की माँ को अस्पताल ले जाते हैं। अस्पताल में मुन्ना की माँ के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं, वीडियो को एक लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वाह कमेंट भाई में वाह। आई लव मॉम लिखें। दोस्तों, अस्पताल में मुन्ना की माँ का ऑपरेशन होता है और एक प्यारा मुन्ना होता है।